मॉर्निंग। अगर आपके बच्चों के गले की खराश है, आपके पेरेंट्स के गले में खराश है, तो आप इस तरह से ये इम्यूनिटी बनाइए। ये काफ़ी हेल्दी और काफ़ी पावरफुल है, क्योंकि इसमें हमने सारे विटामिन के साथ साथ प्रोटीन के साथ साथ जिंजर और तुलसी लीव्स, गुड़ और साथ में शुद्ध देशी घी के साथ बना रहे हैं। तो इस तरह से आप बनाएं और बच्चों के गले से सर्दी जो हमने इस तरह से ड्राई फ्रूट से जिंजर के इस तरह से हमने इसको रस निकाला है, इससे बनाया हुआ है। ये बहुत हेल्दी है, तो आप इस तरह से बनाएं और बच्चों को 1 टेबलस्पून और बुजुर्गों को 2 टेबलस्पून सुबह मॉर्निंग में खिलाएं। इसके बाद इसे आप 1 घंटे पानी ना दें, तो ये बहुत ही अच्छा असर काम करेगा। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो मेरे साथ बने रहें मेरे चैनल पे। थैंक्स।